अस्सलाम वालेकुम। आज हम आपको बताने जा रहे हैं सीपीयू की बीप का जो मसला आता है ना, जो टी टी की आवाज़ करने स्टार्ट हो जाता है। सीपीयू आपका कंप्यूटर कोई भी है, डेल एचपी लैपटॉप है या किसी किस्म का किसी भी ब्रांड का सीपीयू है ना, वो बीप करता है तो उसकी प्रॉब्लम बताते हैं। यहाँ पर पहले हम लगाते हैं इसको पावर लगाई और इसको पावर ऑन किया। ये जो आवाज़ आ रही है, इस इशू को सॉल्व करने का तरीका आपको आज हम बताएंगे। तो ये यहाँ पर लगी हुई है रैम, इस रैम को निकालेंगे। रैम हमने निकाल लिया और रैम को साफ़ कर लेंगे अच्छी तरह से, किसी कपड़े से या रेज़र वगैरह आपके पास ETC तो उससे साफ़ कर लेंगे इसको। इसको अच्छी तरह साफ़ करने के बाद वापस लगाएंगे CPU में। रैम को हमने लगा लिया वापस। अब इसको पावर लगाएंगे और पावर ऑन करेंगे यहाँ से। ये VGA लगा देंगे और यहाँ पर हमारा CPU ऑन हो गया है। तो ये जो बीप का एरर आता है, सिस्टम बीप करता है, ये होता है रैम का इशू। तो रैम इसकी साफ़ करके लगा दें, या रैम में अगर मसला है तो रैम चेंज करके दूसरी रैम लगा के देखें। इंशाल्लाह आपका इशू ख़त्म हो जाएगा, मसला आपका ठीक हो जाएगा। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।